आज हम बात करेंगे ड्रेन की में जो आपको पीवीसी पाइप देनी है और साथ में 7 साइट इंजीनियर के लिए टिप्स जो कि बहुत इम्पोर्टेंट होती है। तो सबसे पहले इस ड्राइंग के बारे में हमने पहले ही जान चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं अगर नहीं देखा हो तो सबसे पहले हम बात करेंगे ये, अगर कोई हमारा 100 मीटर, आपको ऊपर एक कार्ड नज़र आ रहा होगा, उस कार्ड में हमारे कंस्ट्रक्शन रिलेटेड सारे वीडियोस मिल जाएंगे। थैंक्स। इसमें पीवीसी पाइप टॉप पे और बॉटम पे अलग अलग देने हैं। सपोज जीएसबी लेवल पे, और ये आपका बीसी का जो लेवल होता है उस लेवल से मैच करके देखेंगे। तो हमारा 2.5% स्लोप के हिसाब से तो आपको ये ओपनिंग है 150 mm डाया की पीवीसी पाइप है 10 मीटर सेंटर टू सेंटर, ये ठीक है। ये पीवीसी पाइप 10 मीटर सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस, ठीक है। तो ये आपके हो गए 10 मीटर के। और 10 मीटर के बाद हम बात करेंगे 5 मीटर की। तो ये सपोज 10 मीटर हो गया, ये 10 मीटर का डिस्टेंस पीवीसी पाइप हो गए। इसके बाद ये आ गया 100 mm का पीवीसी पाइप, ये जो है 5 मीटर सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पर, ये 5 मीटर पर जीएसबी लेवल पर दिया जाएगा हर 5-5 मीटर में। अब हम आगे चलते हैं। ये 5 मीटर देने के बाद इसमें आगे जो है ये सपोज हम आपको बताते हैं कि ये 150 mm का पीवीसी पाइप हो गया, ये आपका 100 mm का पीवीसी पाइप हो गया। ये दोनों पाइप आपको क्लियर हो गए होंगे किस लेवल पर देना है। इसके बाद हम आपको बताते हैं कि ये जो है 100 mm पेवर ब्लॉक है, ये आपका जो 150 mm डाया का है उसके नीचे से शुरू होगा। तो अब हम देखते हैं रोड का सेंटर से 6 मीटर, जो कि 6 मीटर पर ही हमारा पीवीसी पाइप आएगा। तो ये 6 इंटू, अगर 2.5% की स्लोप है कैम्बर तो उसके अकॉर्डिंग ये आपका हो जाएगा 100 डिवाइड किया, तो जैसे 100 डिवाइड किया तो 0.150 आ जाएगा, यानी कि 150 mm। तो ये 150 mm पर 150 mm का ये हो जाएगा पीवीसी पाइप प्लस 100 mm की आपकी स्लैब, यानी कि टोटल आपके 250 mm हाइट हो जाएगी, जो कि विथ कैम्बर है। तो ये आपका जैसे कि ये दिखा रहा है, ये 3.5 मीटर का रोड हो गया, 2.5 मीटर का उसमें शोल्डर मिक्स कर मिला दिया, तो टोटल हो गया आपका 6 मीटर। ये आपकी ड्रेन साइड पे हो गई, ये आपका कैरेज वे हो गया। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। रोड साइड ड्रेन भी क्लियर हो गई होगी आपकी। अब मैं आपको आगे बताता हूँ। ये 100 mm का पेवर ब्लॉक हो गया, ये आपकी सैंड हो गई उसमें 40 mm की। सपोज ये 40 mm की सैंड हो गई। अब 40 mm की सैंड के बाद अब आप देख रहे हैं कि WM लेना है, तो WM हो गया 250 mm का। अब इसके बाद ये GSB, तो हम अब GSB दे देते हैं ओनली 200 mm की। और ये सब ग्रेड एज पर योर ड्राइंग, जो आपकी ड्राइंग में दिया होगा उसके अकॉर्डिंग आप इसमें सभी अलग अलग ले लेंगे, WM, GSB, सैंड, पेवर ब्लॉक। इस टाइप से आपकी ये चैप्टर क्लोज। अब मैं आपको बताता हूँ साइट इंजीनियर के लिए
ड्रेन इम्पोर्टेंट थिंग एज साइट इंजीनियर। सबसे पहला हो जाता है सेफ्टी। जहाँ तक आपका कार्य प्रगति पर है वहाँ तक आपको सेफ्टी का ध्यान रखना है। साइट पर कौन होना आवश्यक है, सेफ्टी कौन और बैरिकेडिंग होना ज़रूरी है। और साथ में आपको यह भी याद रखना है कि कॉशन टेप होना बहुत ज़रूरी है। तो आपको समझ आ गया होगा। दूसरी चीज़ है इसमें रेनफोर्समेंट स्पेसिंग। विशेष तौर से हमें स्टील का नियमित रूप से स्पेसिंग चेक करते रहना चाहिए ताकि हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। और थर्ड स्टेज की हम बात करते हैं। अब थर्ड पॉइंट आता है हमारा शटरिंग वर्क। तो सबसे पहले शटरिंग ऑयल साइट पर हमेशा रहना चाहिए। हमेशा कंक्रीट करने से पहले लाइक कवर जो ड्राइंग में दिया हो वो प्रोवाइड करना चाहिए, और जो थिकनेस ड्राइंग में दिया हो वो हमेशा मेंटेन करना चाहिए। तो ये हमारे 3 थिंक हो गई। इन तीनों थिंक के बारे में थोड़ा हमें याद रहना चाहिए। शटरिंग हमेशा जो है फेल्यूर ना हो, ये चेक करते रहना चाहिए बार बार, ताकि हमें आगे इस तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो हम आगे नेक्स्ट 4 स्टेप की आगे बढ़ते हैं। तो हमारा 4th पॉइंट आता है लेवल वर्क। साइट पर लेवल हर चेनेज पर लगे होना चाहिए, और जहाँ पर कार्य कर रहे हैं वहाँ पर लेवल बार बार क्रॉस चेक करते रहना चाहिए, ताकि हम ये रहे कि कोई भी लेवल हमारा मिसमैच ना हो पाए और साइट नियमित रूप से चले। अब हम बात करते हैं 5वें पॉइंट की। सबसे पहला आ जाता है वाइब्रेटर। साइट पर कंक्रीट का वर्क करते टाइम हमेशा वाइब्रेटर मौजूद होना चाहिए। अगर राफ्ट और स्लैब कर रहे हो तो प्लेट वाइब्रेटर शुड बी नेसेसरी। प्लेट वाइब्रेटर होना बहुत ज़रूरी है। और बाल की कंक्रीटिंग कर रहे हो तो नीडल वाइब्रेटर शुड बी नेसेसरी, यानी कि नीडल वाइब्रेटर होना बहुत ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं 6 पॉइंट की, कंक्रीट वर्क। तो कंक्रीट का काम करते टाइम हमेशा आपको साइट पर स्लंप कोन अवेलेबल होना आवश्यक है, ताकि साइट पर स्लंप चेक किया जा सके। अब हम बात करते हैं 7वें पॉइंट की, फिनिशिंग वर्क। जब आपका कार्य फिनिश्ड हो रहा हो तो साइट पर जो कार्य किया है उस पर सेफ्टी का इंतज़ाम करके फिर साइट छोड़। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करना। और हमारी कोई भी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करने पर सबसे पहले उसका आपको नोटिफिकेशन मिल सके, इसके लिए आप बेल आइकन प्रेस करना।